अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरा नाम है उस्मान अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल उस्मान फार्मेसी या डॉक्टर, और मैं अपने तमाम व्यूवर्स को अपने मेडिकल चैनल पर वेलकम करता हूँ। वीवर्स, आज का मेरा टॉपिक कम्बिनॉल ई सिरप के हवाले से जो खांसी के लिए बहुत मुफीद है। कम्बिनॉल ई में मौजूद साल्ट अमाइनोफाइलिन कंपाउंड जो बलगमी खांसी को और फेफड़ों में जमी बलगम को और दमे वाले मरीज़ों को जो खांसी आती है, जो सांस फूलता है, उनके लिए वीवर्स कम्बिनॉल ई सिरप बहुत मुफीद है। आज मैं आपको कम्बिनॉल ई सिरप के यूजेस, बेनिफिट और साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताऊंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि कम्बिनॉल ई सिरप के बेनिफिट जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, ताकि कम्बिनॉल ई का गलत इस्तेमाल करने से या ज़्यादा इस्तेमाल करने से आपको या आपके मरीज़ को कोई नुकसान ना हो। तो चलिए व्यूअर्स, जानते हैं कम्बिनॉल सिरप के बेनिफिट। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप दोस्तों से मेरी रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने मेरा यूट्यूब चैनल उस्मान फार्मेसी या डॉक्टर सब्सक्राइब नहीं किया, वो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी नए आने वाली मेडिसिन से रिलेटेड मुफीद वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। वीवर्स, कम्बिनॉल ई सिरप जिसमें मौजूद साल्ट अमाइनोफाइलिन कंपाउंड अमोनियम क्लोराइड प्लस मेंथोल है। कम्बिनॉल ई सिरप को पाकिस्तान की एक नेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी एडको फार्मास्यूटिकल सिरप फॉर्म में तैयार कर रही है। कम्बिनॉल ई सिरप आपको और अच्छे और बड़े मेडिकल स्टोर्स फार्मेसी से बासानी मिल जाएगा और इसकी कीमत इंतहाई मुनासिब सिर्फ 57 रुपीज़ है। वीवर्स, अब बात करते हैं कम्बिनॉल ई सिरप के फ़ायदों की। तो कम्बिनॉल ई सिरप का इस्तेमाल हम मौसमी खांसी में कर सकते हैं। वो लोग जिन्हें मौसम की तब्दीली की वजह से खांसी आती है, रात को दिन को सारा दिन खांसी तंग करती है, या बलगम वाली खांसी है, वो लोग कम्बिनॉल ई सिरप का इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह कम्बिनॉल ई सिरप के इस्तेमाल से आपकी खांसी मिनटों में ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा व्यूवर्स, दमे वाले मरीज़ों के लिए कम्बिनॉल ई सिरप का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। वो लोग जिन्हें अस्थमा दमा है, चलने फिरने से उनका सांस फूल जाता है, वो लोग भी कम्बिनॉल ई सिरप का इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह कम्बिनॉल ई सिरप के इस्तेमाल से आपको चलने फिरने में जो सांस रोकता है वो भी ख़त्म हो जाएगा, सांस भी आपका नहीं फूलेगा, और आपका जो चेस्ट पे बलगम वगैरह है वो भी कम्बिनॉल ई सिरप के इस्तेमाल से ख़त्म हो जाएगी। तो वीवर्स, ये थे कम्बिनॉल ई सिरप के बेनिफिट। अब बात करते हैं कम्बिनॉल सिरप के साइड इफ़ेक्ट की। तो कम्बिनॉल सिरप के इस्तेमाल से, ज़्यादा इस्तेमाल से आपको गनुदगी आ सकती है और नींद वगैरह भी आ सकती है। अब बात करते हैं कम्बिनॉल ई सिरप के इस्तेमाल की। तो वीवर्स, कम्बिनॉल ई सिरप का इस्तेमाल बड़ों के लिए 1 से 2 चाय के चम्मच दिन में 2 से 3 दफ़ा, बच्चों के लिए 1 चम्मच सुबह और 1 शाम को दिन में 2 दफ़ा। तो वीवर्स, ये थे कम्बिनॉल ई सिरप के यूजेस, बेनिफिट और साइड इफ़ेक्ट। वीडियो अच्छी लगे तो हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करें, और मेरे इस यूट्यूब चैनल उस्मान फार्मेसी या डॉक्टर को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने अजीज़ दोस्तों का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।